एक बार नदी किनारे एक चालाक बंदर रहता था। नदी में एक मगरमच्छ रोज उससे दोस्ती करने आता और बंदर उसे मीठे फल खिलाता। एक दिन मगरमच्छ की पत्नी बोली, मुझे बंदर का जिगर खाना है। मजबूर होकर मगरमच्छ ने बंदर को नदी पार घूमने चलने का लालच दिया। जैसे ही वे पानी के बीच पहुंचे, मगरमच्छ बोला, मैं तुम्हें खाऊंगा, मेरी पत्नी को तुम्हारा जिगर चाहिए। बंदर घबराया पर तुरंत बोला, अरे मेरा जिगर तो मैं पेड़ पर ही भूल आया हूं, चलो वापस चलते हैं। मगरमच्छ उसे किनारे ले आया। बंदर तुरंत पेड़ पर चढ़ गया और बोला, जिगर कभी बाहर नहीं निकाला जा सकता, तुमने मुझे धोखा दिया। मगरमच्छ शर्मिंदा होकर चुपचाप लौट गया।